बिल्ली, शहद की मक्खियों और पहाड़ का दोस्त। जंगल के बीचों बीच एक शरारती बिल्ली मैन्यू रहती थी। वो पूरे जंगल में दौड़ती फिरती, कभी तितलियों का पीछा करती तो कभी दरख्तों पर चढ़कर नीचे झांकती। एक दिन वो खेलते खेलते एक बड़े दरख्त के करीब जा पहुंची, जहां एक बड़ा सा शहद का छत्ता लटक रहा था। मैन्यू की नजरें छत्ते पर जम गईं। उसके दिल में ख्याल आया, कितना मजेदार शहद होगा, अगर मैं थोड़ा सा चख लूं तो मजा आ जाए। लेकिन जैसे ही उसने अपनी नरम पंछी से छत्ते को हिलाया, खतरे की घंटी बज गई। शहद की मक्खियों गुस्से में भिनभिनाती हुई बाहर आईं। खबरदार, हमें मत छेड़ो, मक्खियों ने खबरदार किया, मगर मैन्यू ने बात ना मानी और एक और पंजा मारा। बस फिर किया था। शहद की मक्खियों गुस्से से भर गईं और सबने मिलकर मैन्यू पर हमला कर दिया। बचाओ, बचाओ, मैन्यू चीखती हुई भागने लगी, लेकिन बहुत देर हो चुकी थी। मक्खियों के डंकों से उसका पूरा जिस्म दर्द से भर गया, खासतौर पर इसकी पिछली टांगें और दम शहद में बुरी तरह लथपथ हो गईं। वो तकलीफ से रोनी रोनी पहाड़ के पास पहुंची। पहाड़ के दामन में एक बहादुर भालू बाघ रहता था। इसने मैन्यू को इस हाल में देखा तो फौरन आगे बढ़ा और कहा, अरे नन्ही बिल्ली, तुम्हें किया हवा। मैन्यू ने आंसू भरी आंखों से कहा, शहद की मक्खियां, मैंने इन्हें तंग किया और वो मुझे काट गईं, अब मैं हिल भी नहीं सकती। बाघ ने नरमी से अपना मजबूत हाथ आगे बढ़ाया और कहा, डरो मत, मैं तुम्हारी मदद करूंगा। इसने अपनी ताकतवर बाहों से मैन्यू को पहाड़ के ऊपर खींच लिया और एक महफूज जगह पर ले गया। फिर वो जंगल में गया और ताज़ा दवाइयां, पत्तियों और शहद लेकर आया। इसने बिल्ली के जख्म पर मरहम लगाया और उसे नरम घास पर आराम करने को कहा। कुछ ही दिनों में मैन्यू ठीक हो गई। जब वो दोबारा उछलने कूदने के काबिल हुई तो उसने बाघ का शुक्रिया अदा किया और कहा, तुमने मेरी मदद की, मैं हमेशा तुम्हारी एहसानमंद रहूंगी। बाघ मुस्कुरा कर बोला, हमें हमेशा दूसरों की मदद करनी चाहिए, लेकिन याद रखो, कभी भी किसी को तंग मत करना, खासतौर पर वो जो नुकसान पहुंचा सकते हैं। मैन्यू ने सर हिलाया और खुशी खुशी अपनी नई जिंदगी की तरफ बढ़ गई। अब वो ज्यादा समझदार और मुहतात हो चुकी थी। सबक 1, किसी को बेवजह तंग ना करो, खासतौर पर जब वो खबरदार करें। 2, मुश्किल वक्त में अच्छे दोस्त हमेशा मदद करते हैं। 3, जिंदगी में जो सबक मिले इन्हें हमेशा याद रखो।